यूपी में मदनी मस्जिद को इसलिए तोड़ दिया गया, ये एक साहब बता रहे थे। इसके पीछे का कारण ये जो कुंभ के मेले में जो हादसा हुआ ना, उस हादसे से लोगों का ध्यान हट के इधर आ जाए मस्जिद की तरफ। और हमारे ये कुशीनगर के मुसलमान भाई बता रहे थे कि उन लोगों ने बुलडोजर से मस्जिद का कुछ हिस्सा तो तोड़ा ही, ऊपर से सीसीटीवी तार का जो कनेक्शन है ना, उनको भी कट कर रहा था वो लोग। अब इसके पीछे क्या वजह है जरा बताइए। मस्जिद के सीसीटीवी के साथ आप लोगों का क्या लेना देना है? मस्जिद का जो हिस्सा अवैध जगह पर है उसको तोड़िए और जाइए वहां से। पर इस तरह की हरकतें क्यों कर रहे थे आप लोग, जरा बताइए। सीसीटीवी के साथ छेड़छाड़ क्यों?